सपिस्तान, उन्नाब, अलसी, 3 चीज़ें 100-100 ग्राम खरीदें और इसको 30 ग्राम आपको लेना है पीपले, जो हमारे किचन में पीपला मूल भी कहते हैं हिंदी में, गरम मसालों में पीपले होती है, ये लें 30 ग्राम। चाहे उन्नाब की गुठली निकाल कर फेंक दें, बाकी चीज़ों को पाउडर बना लें और 1 चम्मच सुबह 1 चम्मच शाम इस्तेमाल करें। ये फेफड़ों के लिए, एलर्जी के लिए, बलगम के लिए और इम्यूनिटी के लिए और सेहत के लिए, ज़ुकाम के लिए, नज़ले के लिए, कफ़ के लिए दुनिया का बेहतरीन नुस्खा है मेरे अनुभव के अनुसार।